वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल सिप 10 गाइस। आज की इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूं कि आपके टिकटॉक अकाउंट पे फेवरेट सॉन्ग शो नहीं होते हैं, तो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे शो करवा सकते हैं। अगर आपका अकाउंट में जब आप कोई भी वीडियो का सॉन्ग को आप फेवरेट करते हैं मगर वो फेवरेट लिस्ट में शो नहीं होते हैं, तो आपने इस वीडियो को इन तक जरूर देखना है। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि आप फेवरेट सॉन्ग की लिस्ट को कैसे शो करा सकते हैं, और ये प्रॉब्लम मेरे अकाउंट पे भी आ रहा है। आज की इस वीडियो में आपके सामने इस प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, तो आपने इस वीडियो को इन तक जरूर देखना है। तो चलते हैं, वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने टिकटॉक को ओपन करते हैं। टिकटॉक ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरे अकाउंट पे भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है। मैं यहाँ पे कोई भी वीडियो का सॉन्ग को फेवर करता हूँ, देखते हैं कि हमारे फेवर लिस्ट में ये शो होता है या नहीं। तो सिंपली हम इस वीडियो का सॉन्ग को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद सिंपली हम यहाँ पे एडिट टू फेवरेट्स पे क्लिक करके इस सॉन्ग को हम फेवर करते हैं। फेवर करने के बाद हम देखते हैं कि हमारे फेवर लिस्ट में ये सॉन्ग शो होता है या नहीं। तो इसके लिए सिंपली हम यहाँ से बैक करते हैं। बैक करने के बाद सिंपली हम यहाँ पे एक वीडियो को अपलोड करके देखते हैं कि हमारे वीडियो पे ये ऐड होता है या नहीं। तो सिंपली हम यहाँ से इसको चेक करने के लिए कोई भी एक फोटो को अपलोड करके देखते हैं। यहाँ पे मैंने एक फोटो को सिलेक्ट किया है। इसके बाद हम अपने फेवरेट लिस्ट पे जाते हैं कि वहाँ पे हमारा सॉन्ग शो होता है या नहीं। तो सिंपली हम यहाँ से फेवरेट्स पे क्लिक करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा फेवरेट लिस्ट पे वो सॉन्ग शो नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप यहाँ पे फेवरेट सॉन्ग को कैसे शो कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपने यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद नीचे आपको राइट साइड पे प्रोफाइल दिखेगा, इसके ऊपर आपने सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद आप राइट साइड पे आपको 3 डॉट दिखेंगे, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। इसके बाद सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर आपको अकाउंट दिखेगा, सिंपली आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे स्विच टू पर्सनल अकाउंट दिखेगा। दोस्तों, आपका जो अकाउंट है वो बिजनेस अकाउंट है, आपने बिजनेस अकाउंट पे कन्वर्ट किया है। आपने अभी दोबारा स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक करके अपने अकाउंट को पर्सनल अकाउंट में स्विच करना है। पर्सनल अकाउंट पे स्विच करने के बाद 100% आपके फेवरेट सॉन्ग शो होंगे। तो सिंपली आपने अपने अकाउंट को पर्सनल अकाउंट में स्विच करना है। इसके लिए आपने यहाँ पे स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक करना है। इसके बाद स्विच एनीवे के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा अकाउंट पर्सनल अकाउंट पे स्विच हो चुका है। अभी हम बैक करके चेक करते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सोल्व हुआ है कि नहीं। तो सिंपली यहाँ पे बैक करते हैं। बैक करने के बाद सिंपली हम दोबारा एक फोटो को अपलोड करके देखते हैं कि हमारे फोटो पे वो सॉन्ग ऐड होता है या नहीं। तो सिंपली हम यहाँ पे एक फोटो को सिलेक्ट करते हैं। फोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड सॉन्ग दिखेगा, सिंपली आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे फेवरेट्स पे क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने जितने भी सॉन्ग्स को फेवरेट किया है वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे सॉन्ग्स को फेवरेट किया है, वो सब यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो गाइस इसी तरह आप अपने अकाउंट पे फेवरेट सॉन्ग को शो करवा सकते हैं। गाइस आज की ये वीडियो बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करना है।